नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको ये अजवाइन का पौधा दिखाऊंगी। और ये मैंने पौधा लगाया हुआ है, मेरा काफ़ी बड़ा पौधा हो रहा है। आज मैं इसका आपको जूस बना के दिखाऊंगी और ये किस किस चीज़ में फ़ायदा करता है वो भी बताऊंगी मैं। छोटा सा होता है और ये इसके साइड से किनारी किनारी बनी होती है, तो ये बिल्कुल पहचान है इसकी। इस तरीके से आप देखिए। अभी मैं इसको अच्छे से वॉश करूँगी 2-3 बार। 2-3 पानी में अच्छे से वॉश कर लूँगी क्योंकि इसकी गंदगी निकल जाए। अभी ये मैंने एक ही पानी लिया है, दोबारा भी करूँगी इसको। ये मैंने इसको 10 मिनट तक बॉईल होने दिया है और इसमें हल्का सा सेंधा नमक डाला हुआ है। इसको मैंने छान लिया है और छान कर इसको अलग कर लिया। इसमें से आधा पानी अब सुबह लेंगे, आधा पानी शाम को। 3 दिन में आपको इसकी खांसी में और सर्दी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आप एक बार यार ट्राई करके देखिए।